घर का आंगन हंसी और मस्ती से गूंज रहा था। बच्चे कुत्तों और बिल्लियों के साथ खेल रहे थे। कुत्ते उछल कूद कर रहे थे, बच्चे ताली बजा बजाकर हंस रहे थे। तभी अचानक म्यूजिक चालू हुआ। सब चौंक गए क्योंकि बिल्ली ने कमाल का डांस शुरू कर दिया। कभी घूमती, कभी पंजे उठाकर झूमती, सब हक्के बक्के रह गए। बच्चे चिल्लाए, वाह, हमारी बिल्ली तो सुपरस्टार है। और सब ने मिलकर नाचना शुरू कर दिया। हमें किसी ने लाइक